हेलो फ्रेंड, मैं हूं डॉक्टर जाहिद अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा यूट्यूब चैनल से। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है जो गिरने की वजह से उनका बॉडी डिसबैलेंस हो गई है और काफ़ी दिन से उनको पेन है, चलने में लड़खड़ाहट है, एक पैर ऊपर एक पैर नीचे हो गया। तो आज उनका हम फर्स्ट सेशन करने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे साथ में निखिल सर भी है। ये टेल्ड है, इसका पेल्विक जो है ना टेल्ड है। लंबर में थोड़ा दिक्कत है, एक्सरे दिखाना चाहूँगा। एक्सरे ये जो है उसकी आज फर्स्ट सेक्शन करेंगे। आज फर्स्ट सेटिंग करेंगे। और थोड़ा इनका जो है ह्यूमरस बोन जो है वो भी टेल्ड हो चुका है, डिसलोकेट है।